बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हुए हैं एक नए मौजू के साथ। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि हम घर में जो खांसी है उसका इलाज कैसे कर सकते हैं। ये एक इंतहाई सस्ता और मौसर जो तरीका इलाज है वो हम आपको बताने लगे हैं। जैसा कि पहली वीडियो में हमने आपको बताया था कि कुछ ऐसी छोटी छोटी बीमारियां हैं जिनका इलाज जो है वो हमारे किचन में मौजूद है, और उसमें से एक है खांसी। खांसी मौसमी हो या ना हो, ये तकलीफ़ दह ज़रूर होती है। शदीद किस्म की जो खांसी है, इससे गले में दर्द, गले की सोजिश या गले में इन्फेक्शन हो जाती है, और इसका इलाज बरवक़्त इलाज जो है वो बहुत ज़रूरी है। खांसी की मुख्तलिफ़ इक़साम है, जिसमें बलगम वाली खांसी है, खुशक खांसी है और पुरानी खांसी है। इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात भी हो सकती हैं, जैसे सर्दी लग जाना, नज़ला, ज़ुकाम या बुखार। हम घर में भी जो कुदरती तरीके हैं इससे खांसी का इलाज कर सकते हैं। जो सबसे पहला और सबसे आसान तरीका है वो ये है कि नमक और गर्म पानी। आपने एक कप जो है वो गर्म पानी लेना है और उसमें 1 चम्मच का चौथाई हिस्सा नमक डालना है और उसके गरारे करने हैं। ये दिन में आप 2 से 3 दफ़ा कर सकते हैं। इससे गले की जो सूजन है, जो गले की सोजिश है, जो गले की दर्द है, वो आपकी कम होगी। और दूसरे नंबर पे जो है वो है लीमू और पानी। लीमू जो है इसमें एक विटामिन सी भी होता है और ये एंटीऑक्सीडेंट भी है। तो आपने 1 कप गर्म पानी लेना और उसमें 1 खाने का जो चम्मच है वो लीमू का रस लेना है और उसको इस्तेमाल करना है, उसको पी लेना है आपने। और ये भी आप दिन में 2 से 3 दफ़ा कर सकते हैं। इससे भी गले की सूजन भी ठीक होगी, खांसी में भी फ़र्क पड़ेगा और आपका जो गला है वो बेहतर फील करेगा। और जो तीसरे नंबर पे हम आपको बताने लगे हैं वो है हल्दी का इस्तेमाल। चूँकि आप सब जानते हैं कि हल्दी बहुत सी दवाइयों में जो है वो इस्तेमाल होती रही है, और बरसगीर के दौर में जब पुराने ज़ख़म या पुरानी इन्फेक्शन होती थी तो उस वक़्त हल्दी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। हल्दी जो है ये एंटी बैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट है। आपने क्या करना है कि ये गले की सोजिश को भी कम करती है। 1 कप आपने गर्म पानी लेना और उसमें आधा चम्मच हल्दी डालनी है और 1 चम्मच नमक डालना है और इसको गर्म करके आपने पी लेना है। जो चौथा हम तरीका आपको बताने लगे हैं, ये भी हर किचन में ये चीज़ें जो हैं वो मौजूद होती हैं। दारचीनी का इस्तेमाल। दारचीनी जो है ये जो गले की बलगम है इसको ख़त्म करती है। इसको आप दूध में डाल के या चाय में डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खांसी ख़त्म करने का बेहतरीन हल है। और 5वां जो इस्तेमाल है ये भी आपके किचन के रिलेटेड है, ये है लौंग का इस्तेमाल। खांसी को दूर करने के लिए ये जो है एक कुदरती तरीका इलाज है। एक दिन में आप 2 से 3 दफ़ा ये प्रोसेस कर सकते हैं। इसमें भी आपने
गर्म पानी लेना है और उसमें लौंग डालनी है और उस पानी को पी लेना। जो सबसे आखिरी और छठा आपको हल बताने लगे हैं वो है नारियल का तेल। चूँकि अक्सर हमने सुना होगा कि जब गले को साफ़ रखने के लिए जो फैट वाली चीज़ें हैं, जो चर्बी वाली चीज़ें हैं, वो इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। चूँकि जो नारियल का तेल है ये भी फैट से भरपूर होता है, लेकिन ये एक सेहतमंद फैट है। जो नारियल का तेल है ये इन्फेक्शन के ख़िलाफ़ एक फ़ाइटर का किरदार अदा करता है। ये जरासीम के ख़िलाफ़ मौसर किरदार अदा करता है। तो इसमें एक जो चम्मच तेल लेना है अपने नारियल का, उसको आपने चाय में डाल के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको नारियल का तेल 1 चम्मच 1 कप चाय में डाल के आप उसको पी सकते हैं। तो ये दोस्तों हमारा आज का टॉपिक था। क्योंकि बाज़ारों में, मेडिकल स्टोर पे, मार्केट में बहुत से जो कफ सिरप हैं वो मिलते हैं, लेकिन वो गैर मियारी होते हैं। और ये जो हमने आपको 5-6 चीज़ें बताई हैं ये तकरीबन हर घर में चीज़ें इस्तेमाल होती हैं और बआसानी आप सस्ती और आसान ये आपने अपने घर में ये करना है। अपना और अपने घर वालों की सेहत का ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।